हेलो किड्स, आज हम लर्न करते हैं इलेक्ट्रॉनिक अप्लायंसेस। अब इलेक्ट्रॉनिक अप्लायंसेस क्या होते हैं? वो चीज़ें जो बिजली से चलती हैं। अब देखिए, सबसे पहले टेलीविज़न, जो सारे बच्चों को बहुत पसंद है, डोरेमोन देखते हैं ना आप सब। नेक्स्ट आता है हमारा कंप्यूटर। फिर आता है हमारा, देखिए, मिक्सर, आप चटनी वगैरह पीसती हैं मम्मा जिसमें। फिर हमारा आता है बल्ब। फिर एक होता है टेबल फैन, टेबल पे रख के चलाते हैं, छोटा सा फैन होता है। देन हमारी होती है आयरन। तो ये सारे इलेक्ट्रॉनिक अप्लायंसेस आप घर पे अपने देखें और लर्न करें। बाय बाय।